बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा ही मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और खुश होंगे। दोस्तों, मैं एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये जो वीडियो है ये है काली खांसी के लिए। ये जो बीमारी है ये अक्सर बच्चों में ज़्यादा पाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, और इस खांसी का जो आम खांसी और काली खांसी की खसूसियात हैं, इसके बारे में मैं पहले आपको आगाह कर दूं कि आम खांसी की अलामात क्या हैं। आम खांसी को खांसने से चेहरा नीला नहीं होता और काली खांसी की खसूसियात यह है कि चेहरा नीला हो जाता है। आम खांसी की अलामात: खांसते वक्त कोई और आवाज़ नहीं निकलती गले से बिल्कुल। काली खांसी की खसूसियत यह है कि सीटी की तरह आवाज़ ज़रूर निकलती है जब मरीज़ खांसता है। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। इससे पहले कि मैं आपको दूं ये नुस्खा, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल तंजील हर्बल टीवी को कर लें सब्सक्राइब और साथ में घंटी के बटन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों, चलते हैं आज की रेमेडी की जानिब। आपने करना क्या है कि अफ़्यून लेनी है, खालिस अफ़्यून लेनी है आपने, और 7 मुलट्ठी। और तीसरी चीज़ है गोंद कीकर। और चौथी चीज़ निशास्ता गंदम। जी हाँ, निशास्ता गंदम आपने बराबर वज़न लेकर पानी के ज़रिए इन चारों चीज़ों को आपने बराबर वज़न लेना है और उसके बाद पानी के ज़रिए मोठ के बराबर गोलियां बना लें आप। और इसके बाद तरकीबें तैयारी नोट फरमाइए कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है। 1 साल से 2 साल के बच्चे को 1 गोली, और खूब जो ताकतवर हो उसको 2 गोली सुबह और शाम। और 2 साल से 4 साल के बच्चे को 2 गोली से 3 गोली सुबह शाम। 4 साल से 8 साल के बच्चे को आपने 3 से 4 गोली सुबह और शाम देनी है। दोस्तों, इसके फ़ायदे चंद रोज़ में बिल्कुल आराम आ जाता है और हमने बहुत ज़्यादा आज़मा कर देखा है। दोस्तों, इस मर्ज़ का कोर्स 3 माह का है, इसलिए इतनी मुद्दत में बदपरहेज़ी से दोबारा हो जाने का अंदेशा हो सकता है। दोस्तों, इसका परहेज़ नोट फरमाएं। तुर्श और चिकनी चीज़ों से परहेज़ करें। नीज गुड़ और तेल की अशिया से बचें। ग़ज़ा आपने क्या देनी है? खिचड़ी, चपाती, बकरी का शोरबा, साबूदाना, फ़ाख्ता और देसी मुर्ग का शोरबा आप मरीज़ को दे सकते हैं। दोस्तों, ये बड़ा ही मुफीद साबित हो सकता है। दोस्तों, ये था आज का नुस्खा काली खांसी के लिए। जी हाँ, बहुत निचोड़ कर निकाला है हमने। बहुत ही एक मुजर्रब और परफेक्ट नुस्खा है। इंशाल्लाह जिन मरीज़ों को ये प्रॉब्लम है काली खांसी की, आप उनको ये दवा दें और हमें करें दुआओं में याद। दोस्तों, मैं बहुत जल्द नई वीडियो लेकर हाज़िर होऊंगा। अगली वीडियो तक आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।